संभोग के दौरान महिलाएं आह आह की आवाजें क्यों निकालती हैं? दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि क्यों महिलाएं संभोग के दौरान आह आह की आवाज निकालती है? दरअसल, जब कोई महिला अपने पार्टनर के साथ प्यार के पल बिताती है, तो उसका शरीर और मन दोनों एक खास एहसास से गुजरते हैं। इस दौरान उसका शरीर थोड़ा गर्म हो जाता है, दिल की धड़कन तेज होती है और दिमाग में खुशी के हार्मोन यानी डोपामिन रिलीज होते हैं। इसी वजह से महिलाएं आह आह जैसी आवाजें निकालती हैं। ये आवाजें उनकी अंदर की भावना और उस लम्हे के आनंद को जाहिर करने का एक तरीका होता है। इससे उनके पार्टनर को भी यह समझ आता है कि वह इस पल को पूरी तरह महसूस कर रही हैं और इससे रिश्ता और भी गहरा बनता है। कुछ महिलाओं को यह भी लगता है कि अगर वे अपनी भावनाएं खुले तौर पर जाहिर करेंगी तो उनके पार्टनर को और अच्छा लगेगा और वह भी ज्यादा जुड़ाव महसूस करेगा। ये आवाजें एक तरह से दोनों के बीच की केमिस्ट्री को और खूबसूरत बना देती हैं। महिलाएं के शरीर के दो हिस्से जहां छूने से महिलाएं जोश में आती हैं। पहला है गर्दन और कान। दोस्तों, महिलाओं का गर्दन का पिछला हिस्सा और कानों के आसपास का क्षेत्र बेहद संवेदनशील होता है। हल्के किस या उंगलियों से सहलाने पर महिलाएं खुद को अधिक कनेक्टेड महसूस करती हैं। गर्दन के पीछे वाले हिस्से पर हल्के हाथों से सहलाएं। कानों के पास धीरे धीरे फुसफुसाएं या हल्के चुंबन दें। कान के लोब को हल्के से